कस्टमर हैं हमारे। भैया नाम क्या है आपका? राहुल चौहान। भैया गाड़ी कब ली थी आपने? ये मैंने 4 दिसंबर में 4 दिसंबर को ली। गाड़ी कैसी चल रही है आपकी? बढ़िया चल रही है भाई। एवरेज कितना दे रही है कम से कम? 100+ 115 तक का तो मैंने लिया है। अच्छा, और कोई गाड़ी में कमी वमी तो नहीं? कोई कमी नहीं है। बिल्कुल जैसा बताया बिल्कुल वैसे चल रही है। ऐसे ही एक बार सीएनजी कराता हूँ 5 दिन चलती है। अच्छा, एक बार पैथोलॉजी का काम है। अच्छा, हाँ, मार्केटिंग का। कहाँ से ली थी आपने? एटा से। एटा मोटर्स। जी। गाड़ी देख रहे हैं बिल्कुल ओके है भैया की, बिल्कुल चमचमाते हुई गाड़ी। गाइस आपको भी अगर कोई गाड़ी चाहिए सीएनजी की तो आप ले सकते हैं, स्क्रीन पर नंबर चल रहा है। तो भैया ने लिया, भैया ने बता रहे हैं कि अच्छी चल रही है गाड़ी, वाकई में एवरेज सीएनजी पे निकाल रही है। पेट्रोल पे चेक किया आपने एवरेज? पेट्रोल पे अभी चलाई। पेट्रोल नहीं चला, सीएनजी सबसे सीरीज सीएनजी चला रहे हैं। अरे बहुत बढ़िया। तो भाई आप भी आ सकते हैं सीएनजी